70s से लेकर 90s के मशहूर कॉमेडी किंग और वेटरन बॉलीवुड एक्टर कादर खान की हालत इस समय काफी क्रिटिकल बनी हुई है और इस समय उन्हें बाईपैप वेंटिलेटर पर रखा गया है। आपको बता दें कि कादर खान काफी टाइम से प्रोग्रेसिव सुप्रा न्यूक्लियर पॉलिसी डिसऑर्डर से जूझ रहे हैं। इस बीमारी की वजह से उनको बोलने, खाने को निगलने और देखने में भी काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था और इस समय कादर खान की हेल्थ काफी सीरियस बताई जा रही है। आपको बता दें कि कादर खान अपने बहू और बेटे सरफराज और शाइस्ता के साथ काफी समय से कनाडा में रह रहे हैं। कादर खान की सेहत के बारे में ताज़ा इन्फॉर्मेशन उनके बेटे सरफराज खान ने दी है। स्पॉट बॉय के साथ हुई बातचीत में सरफराज ने बताया कि डॉक्टर्स की एक टीम लगातार उन पर निगरानी रखे हुए है, लेकिन हाल ही में उनको सांस लेने में तकलीफ होने लगी, जिसके बाद उनको वेंटिलेटर पर रखा गया है। वहीं डॉक्टर्स की माने तो उनकी हालत अभी नाजुक बनी हुई है। खबरों की माने तो कादर खान निमोनिया से भी जूझ रहे हैं और उन्होंने बात करना भी बंद कर दिया है। आपको बता दें कि कादर खान पिछले कई सालों से कनाडा में ही अपने बेटे के साथ रह रहे हैं। कादर के बेटे सरफराज और उनकी बहू ने उनके इलाज में कोई कसर नहीं छोड़ी है। वैसे आपको बता दें कि कादर खान के बेटे ने साल 2017 में उनके घुटनों की सर्जरी करवाई थी, क्योंकि उनको ज्यादा चलने से परेशानी होती थी। इतना ही नहीं, इस बीमारी की वजह से उनको डर लगने लगा था कि कहीं वो गिर ना जाएं। कादर खान की सर्जरी तो कामयाब हो गई, लेकिन उनकी सेहत में गिरावट आनी शुरू हो गई और अब उनकी हालत इतनी बिगड़ चुकी है कि वो वेंटिलेटर के सहारे अपनी जिंदगी जी रहे हैं। अगर बात की जाए कादर खान के करियर की, तो उनकी आखिरी बार साल 2015 में आई थी फिल्म दिमाग का दही, जिसके बाद से उन्होंने अपनी खराब सेहत के चलते बॉलीवुड से हमेशा के लिए दूरी बना ली। और आपको जानकर हैरानी होगी, 43 साल के करियर में कादर ने 300 फिल्मों में काम किया और 250 फिल्मों में दमदार डायलॉग्स लिखे, जिनको आज भी याद किया जाता है। लेकिन फिलहाल वो अपनी सेहत से जंग लड़ रहे हैं। अपनी दमदार एक्टिंग और कॉमेडी से सबके दिलों पर छाने वाले कादर खान के लिए हम दुआ करते हैं कि वो जल्द ही ठीक हो जाएं और अपने घर वापस लौट आएं। गेट वेल सून। बॉलीवुड की लेटेस्ट गपशप न्यूज और स्कूप्स के लिए सब्सक्राइब आवर चैनल नाउ।